अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सारे दोस्त ठीक होंगे। दोस्तों आ मक्की ली ज़मीन तैयार होने लई आ। इत्थे पहलों कमाल सीगा, इत्थे पहलों कमाल वाले वाढ नूं 2 बार डिस्कां मारियां सीगियां, फिर 5 फड़ा मारिया चीज़ल, फिर रोटावेटर मारिया। हुण आ हल्लां लगन लईयां इक्को इत्थे आ मक्की बीजणियां, फिर मक्की वालियां वट्टां पा देणियां। देख सकते हैं MF 375 10 मॉडल 13 फड़ा हार्ड स्प्रिंग वाला, देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त चलन लिया। हुण तो बाद इहदियां मक्की दियां वट्टां पा देणियां, फिर इहली मक्की वाली ज़मीन तैयार हो जानी है। उम्मीद है तुहानूं वीडियो पसंद आई होगी। मैंने अगली वीडियो तक दो इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।